great pleasure in welcoming our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Bhai Modi Ji, esteemed guests, members of the KLE family, sections of the press and media, for the inauguration of KLE Society's centenary celebration, 100 years of service to the society. Under the leadership of Honorable Chairman Dr. Prabhakar Kore Ji, the KLE Society today has grown into a huge banyan with over 1,25,000 students pursuing education under 16,000 highly qualified faculty in its 254 world-class institutes across the country. Once again, on behalf of the KLE Society, I'd like to welcome one and all. It is our time-honored tradition to invoke the blessings of the Almighty before every benevolent venture. And so, may I call upon the students of KLE School of Music to recite the invocation song. This song has been composed by Nadoj Shri Channavira Kanviji. I don't know.
அறிவே குரு குரு ஜோதிர்லிங்கா, அறிவே குரு குரு ஜோதிர்லிங்கா, தயவே தர்மத மூல கரங்க விஸ்வ பாரதிக கண்ணன மொழதலி மங்கள ஜயதேரி, மொழதலி மங்கள ஜயதேரி, மொழதலி மங்கள ஜயதேரி, மொழதலி மங்கள ஜயதேரி, மொழதலி மங்கள ஜயதேரி. Life indicates the presence of the divine, and so may I humbly beseech our chief guest, Shri Narendra Modi ji, accompanied by the dignitaries on the dais, to come forward and light the ceremonial lamp. Shubham karoti kalyanam, arogyam, dhanasampada, shatru buddhi vinashaya, deepa jyoti, namostute. I now request Honorable Chairman Dr. Shri Prabhakar Koreji to welcome and felicitate our Honorable Prime Minister Shri Narendra Bhai Modi ji on this joyous occasion. The felicitation is in a traditional North Karnataka fashion, includes a feta, a yelakki hara, and the memento, which is a replica of Rani Kittur Chennamma, the first lady warrior to have fought for the freedom struggle of India. We also have a portrait drawn by students of KLE. Thank you, sir. May I now request our dynamic Chancellor, Shri Prabhakar Koreji, to welcome this august audience and set the stage for the inauguration of the KLE centenary celebrations. Ivattina ee aitihasika karyakramada ತಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಿಂತಿದ್ದೀನಿ. ಕೇಲಿ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಸಪ್ತ ಋಷಿಗಳ ಚೈತನ್ಯಕ್ಕೆ ನಮಸ್ಕರಿಸಿ ಇಂದಿನ ಸಮಾರಂಭದ ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳು ಹಾಗೂ ಭವ್ಯ ಭಾರತದ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ನಾಯಕರಾಗಿರುವ ಸನ್ಮಾನ್ ನರೇಂದ್ರ ಭಾಯಿ ಮೋದಿಜಿ ಅವರಿಗೆ ಸಮಸ್ತ ಕೇಲಿ ಕುಟುಂಬದ ವತಿಯಿಂದ ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಗೌರವವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಇಂದಿನ ಸಮಾರಂಭದ ಅತಿಥಿಗಳೇ ಆಗಮಿಸಿದ ನಮ್ಮ ಕೇಲಿ ಸಂಸ್ಥೆ ಮಾಜಿ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ಮತ್ತು ಕೇಂದ್ರದ ಸಚಿವರಾದ ಸನ್ಮಾನ್ ಶ್ರೀ ಅನಂತಕುಮಾರ್ ಅವರಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಮಾಜಿ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು, ರೈತರ ಕಣ್ಮಣೆಯಾದ ರಾಜ್ಯ ಬಿಜೆಪಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಸನ್ಮಾನ್ ಯಡಿಯೂರಪ್ಪ ಅವರಿಗೆ, ಸಮಸ್ತ ಕೇಲಿ ವತಿಯಿಂದ ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಕೇಂದ್ರ ಸಚಿವರಾದ ಸನ್ಮಾನ್ ಡಿ ವಿ ಸದಾನಂದಗೌಡರನ್ನು ತಮ್ಮೆಲ್ಲರ ವತಿಯಿಂದ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಸನ್ಮಾನ್ಯ ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ಮಿತ್ರರಾದ ರಮೇಶ್ ಜಿಗಿಜಿನಯ್ಯ ಅವರಿಗೆ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರ ವತಿಯಿಂದ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ರಾಜ್ಯ ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷದ ನಾಯಕರು, ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಮಾಜಿ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಾಗಿರುವ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಜಗದೀಶ್ ಶೆಟ್ಟರ್ ಅವರಿಗೆ ಕೇಲಿ ಸಮೂಹದಿಂದ ಅವರನ್ನು ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಸಂಸದರಾದ ಆತ್ಮೀಯರಾದ ಪ್ರಹ್ಲಾದ್ ಜೋಶಿ ಅವರು, ಸುರೇಶ್ ಅಂಗಡಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಇಂದಿನ ಸಮಾರಂಭ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ವಹಿಸಿರುವ ಹಿರಿಯರಾದ ಶಿವಾನಂದ ಕೌದಳಿ ಅವರನ್ನು ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡಿ ಇಂದಿನ ಈ ಅರ್ಥಪೂರ್ಣ ಸಮಾರಂಭ ಆಗಮಿಸಿರುವ ಲೋಕಸಭಾ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ, ಶಾಸಕರಿಗೂ, ವಿಧಾನ ಪರಿಷತ್ತಿನ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ, ಆಮಂತ್ರಿತ ಗಣ್ಯರಿಗೂ, ಕೇಲಿ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಸಮಸ್ತ ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳದವರಿಗೂ
ಈ ಕೇಲಿ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಮಿತ್ರರಿಗೂ ಸಮೂಹ ಮಾಧ್ಯಮ ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಸ್ವಾಗತ. ಆಜ್ ಕಾ ಇಸ್ ಸಮಾರಂಭ ಐತಿಹಾಸಿಕ ಸಮಾರಂಭ ಹೋಯ್. ಭಾರತ ಕಿ ಗೌರವ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ಜಿ ಮಾನನೀಯ ಶ್ರೀಮಾನ್ ನರೇಂದ್ರ ಭಾಯಿ ಜಿ ಮೋದಿ ಜಿ ದೋಬಾರಾ ಕೇಲಿ ಕಾ ಪರಿವಾರ ಮೇ ಪ್ರೇಮ ಪೂರ್ವಕ ನಿಮಂತ್ರಣ ಕೋ ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್ತೆ ಹುಯೇ ಯಹಾ ಪಧಾರೇ ಹೈ. ಇಸ್ ಹಬ್ ಸಬ್ ಕೆ ಲಿಯೆ ಆತ್ಮೀಯತಾ ಔರ್ ಅಭಿಮಾನ ಕಿ ಬಾತ್ ಹೈ. ಆದರಿಯ ಶ್ರೀ ನರೇಂದ್ರ ಭಾಯಿ ಮೋದಿ ಜಿ ಪಹಲೇ ಬಾರ್ ಗುಜರಾತ್ ಕೆ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಥೇ ಜಬಿ ಜವಾಹರಲಾಲ್ ನೆಹರು ವೈದ್ಯಕೀಯ ಮಹಾವಿದ್ಯಾಲಯ ಕಾ ಸುವರ್ಣ ಮಹೋತ್ಸವ ಮೇ ಅವಸರ ಪರ್ ಪಧಾರ್ಕರ್ ಮೋದಿ ಜಿ ನೇ ಶುಭೇಚ್ಛಾ ವ್ಯಕ್ತ ಕಿ. ಮೈನೆ ಇಸ್ ಮಂಚ್ ಪರ್ ಕಿ ಹಮ್ ಸಬ್ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಉನ್ಕೋ ದೇಖನಾ ಚಾಹತೆ ಥೇ ಕಿ ಹಮಾರ ದೇಶ ಕಾ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ಬನೆ. ಇಸ್ಲೇ ಉಸ್ ಜಮಾನೆ ಉಸ್ ಟೈಮ್ ಮೇ ಕೇಲಿ ಕಾ ಪರಿವಾರ ಔರ್ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಔರ್ ಬೆಲಗಾಮ್ ಕಿ ಲೋಕೋ ನೇ ಉನ್ಕೋ ಬಧಾಯಿ ದಿಯಾ ಕಿ ಆಪ್ ಜಬಿ ಬೆಲಗಾಮ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಆಯೇಂಗೇ 100 ಸಾಲ ಕಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮೇ ಆಪ್ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ಕರ್ಕೆ ಆಯೇಂಗೇ ಈ ಶುಭ ದಿನ ಮೇ ಹಮಕೋ ಬಹುತ್ ಖುಷಿ ಹೈ. ಕೇಲಿ ಪರ್ವ ನೇ ಆಜ್ 100 ವರ್ಷ ಯಶಸ್ವಿ ಸೇ ಪೂರ್ಣ ಕಿಯಾ ಹೈ. ಸಪ್ತ ಋಷಿ ಜೋ ಸಾತ್ ಶಿಕ್ಷಕೋ ಕಿ ತ್ಯಾಗ ದಾನಿಯೋ ಕಾ ಸಪೋರ್ಟ್ ಸಂಸ್ಥಾ ಇತ್ತಾ ಬಡಾ ಬನ್ ಗಯಾ ಹೈ. ಇಸ್ ಸಂಸ್ಥೆ ನೇ ಭಾಷಾತೀತ ಧರ್ಮಾತೀತ ಜಾತ್ಯಾತೀತ ಹೋಕರ್ ಅಕ್ಷರ ಕ್ರಾಂತಿ ಮೇ ಇಸ್ ದೇಶ ಮೇ ಅಕ್ಷರ ಕ್ರಾಂತಿ ಕಿಯಾ ಹೈ. ದಾನಿ ಔರ್ ಮಹಾದಾನಿ ಸೇ ನಿರ್ಮಿತ ಯಾ ಪರಿವಾರ ಕೋ ಸರ್ವ ಭಾಷಿಕ ಔರ್ ಸಬ್ ಜಾತಿ ಕಿ ಲೋಗೋ ನೇ ದಾನ್ ದೇಕರ್ ಇಸ್ ಸಂಸ್ಥೆ ಕೋ ಪ್ರಗತಿ ಕೆ ಪಥ ಪರ್ ಲೇ ಗಯೇ ಹೈ. ಉನ್ನೋನೆ ಜೋ ಕೇಲಿ ಕಾ ಕೇಲಿ ಕೋ ದಾನ್ ದಿಯಾ ಹೈ ಯೇ ವಹ ಶಾಶ್ವತ ಹೈ ಇತಿಹಾಸ್ ಕೇಲಿ ಕೆ ಸಂಸ್ಥಾ ಉನ್ ಸಬ್ ಕೋ ಆಭಾರ ಮಾನತೆ ಹೈ. ಸಾರಾ ವಿಶ್ವ ಆಜ್ ಶಿಕ್ಷಣ ಕೆ ತರಹ ಸೇ ಹಮಾರ ದೇಶ ಕೋ ದೇಖ ರಹೆ ತೋ ಇಸ್ಮೇ ಕೇಲಿ ಕಿ ಔರ್ ಆಕರ್ಷಿತ ಹೋ ರಹೆ ಹೈ. ಶಿಕ್ಷಾ ಔರ್ ಸ್ವಾಸ್ಥ್ಯ ಸಂಶೋಧನ ಕೆ ದ್ವಾರಾ ಕೇಲಿ ಪರಿವಾರ ನೇ ಅಪ್ರತಿಮ ಸಾಧನ ಇಸ್ ಸಮಯ ಮೇ ಆಜ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮೇ ಇದರ್ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ 1,25,000 ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಛಾತ್ರ ಆಜ್ ಇಸ್ ಸಂಸ್ಥೆ ಮೇ ಅಧ್ಯಯನ ಕರ್ ರಹೆ. 16,000 ಕರ್ಮಚಾರಿ ಅಪ್ನಾ ಕಾರ್ಯ ಮೇ ವ್ಯಕ್ತ ಹೈ. ಏ ಕೇಲಿ ಕಾ ಅನುಭೂತ ಸಾಧನ ಹೈ. ಪ್ರಜಾಪ್ರಭುತ್ವ ಕಾ ವ್ಯವಸ್ಥಾ ಮೇ ಅಂತರ್ಗತ ಕಾರ್ಯ ನಿರ್ವಹಣ ಹೋ ರಹೆ ಹೈ. ಕೇಲಿ ಕಾ ಪರಿವಾರ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಸೇವಾ ಸ್ವಾರ್ಥ ತ್ಯಾಗ ದೇಹ ಕೆ ಆಧಾರ ಪರ್ ಕಾರ್ಯ ಸಂಪನ್ನ ಕರ್ ರಹೆ ಹೈ. ಇಸ್ ಕಾರ್ಯ ಕೆ ಅನುಸಾರ ಕೇಲಿ 100 ವರ್ಷ ಕೆ ಶಿಖರ್ ಪರ್ ವಿರಾಜಮಾನ ಹೈ. ಮಾನ್ಯ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಜಿ ಆಪ್ನೆ ಬಲಿಷ್ಠ ದೇಶ ಕಾ ನಿರ್ಮಾಣ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಜೋ ಸಂಕಲ್ಪ ಕಿಯಾ ಹೈ ಉಸ್ ಹಮಾರಾ ಪರಿವಾರ ಪೂರಾ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಕಾರ್ಯರತ ಹೈ. ಹಮಾರಿ ಕೇಲಿ ಸಂಸ್ಥಾ ಕಿ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಶಿಕ್ಷಣ ಸಂಸ್ಥಾ 50% ಗ್ರಾಮೀಣ ವಿಭಾಗ ಮೇ ಕಾರ್ಯ ಕರ್ತೆ ಹೈ. ಆಜ್ ಕಿಸಾನೋ ಗರೀಬೋ ಕೆ ಲಿಯೆ ಸಂತಾನ ಗುಣಾತ್ಮಕ ಶಿಕ್ಷಣ ಯಹಾ ಪರ್ ಹೈ. ದೇಶ ಮೇ ವೈದ್ಯಕೀಯ ವಿದ್ಯಾಲಯ ಕ್ಷೇತ್ರ ಮೇ 4,500 ಬೆಡ್ ಕಾ ಆಸ್ಪತ್ರ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಜಗ ಮೇ ಕೇಲಿ ಸೊಸೈಟಿ ಖೋಲಾ ಹೈ. ಉಸ್ಮೇ 1,200 ಬೆಡ್ ಗರೀಬೋ ಕೆ ಲಿಯೆ ಫ್ರೀ ರಖಾ ಹೈ. ಗ್ರಾಮೀಣ ವಿಭಾಗ ಮೇ ಹೈಟೆಕ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಕಾ ನಿರ್ಮಾಣ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಜೋ ಹಮ್ ಸೇವಾ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಶುರು ಕಿಯಾ ಹೈ. ಅಬ್ ಗ್ರಾಮೀಣ ವಿಭಾಗ ಮೇ ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಡಿಪ್ಲೊಮಾ ಕೆ ಕಾಲೇಜ್ ಆರಂಭ ಕರ್ತೆ ಹುಯೆ ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರ ಮೇ ನಯಾ ಕ್ರಾಂತಿ ಬನಾಯಾ ಹೈ. ಹಮಾರೆ ಸಂಸ್ಥಾ ಕೆ ಸಬ್ ಕಾರ್ಡ್ ದೇಶ ಕೆ ಹಿತರಕ್ಷಕ ರಖ ಕರ್ ಆಗೇ ಬಡ ರಹೆ ಹೈ. ಪಿಛಲೆ 1 ಸಾಲ ಕುಚ್ ಶಿಕ್ಷಣ ಕಾರ್ಯಶಾಲೋ ಮೇ 27 ಬಡಿ ಮಾತ್ರಾ ಮೇ ಶುಲ್ಕ ರಹಿತ ಪರೀಕ್ಷೆ ಜೋ ಪೇಷಂಟ್ ಕೋ 1,00,000 ಪೇಷಂಟ್ ಹಮ್ ಫ್ರೀ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ 1,10,000 ಪೇಷಂಟ್ ಕೋ ಫ್ರೀ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ದಿಯಾ ಹೈ.
इसमें 5,000 से ज्यादा रोगियों को ऑपरेशन किया है। पिछले एक साल में जो डेंटल कैंप किया है वो गरीबों को विद्यार्थी को जो चालाक विद्यार्थी को 1,20,000 विद्यार्थी को मुफ्त इलाज किया है। आपका जो कार्यक्रम स्वच्छ भारत सर लास्ट ऑलमोस्ट वन वीक अबाउट 60,000 ऑन रोड विथ स्टूडेंट्स ऑन रोड मोर देन 60 प्लेसेस स्वच्छ भारत का प्रोग्राम हमारा विद्यार्थी ने किया है। इसके साथ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो आपका स्लोगन है उसको हम 100% हम बहुत पूर्ण मात्रा थे। आज जो आपका मन की बात रेडियो कार्यक्रम होता है उसका हर हफ्ते हम रेडियो से कन्नड़ा में उसको लोगों को तक पहुंचने का काम करते हैं। प्रधानमंत्री जी मेक इन इंडिया ये योजना में दो बड़ा कार्यक्रम किया है दोनों इंजीनियरिंग कॉलेज में बेलगाम में और हुबली में। दोनों कार्यक्रम में माननीय रक्षा मंत्री जी आए और विद्यार्थी के संभव किया ऐसा काम इस संस्था ने किया है। आप इधर आ गए हमारा शौर्य बढ़ गया हमारा विद्यार्थी को बहुत खुशी हो गए इसलिए और ज्यादा मन न बोलता और एक बार आपको मैं स्वागत करता हूं धन्यवाद। थैंक यू सर। आई नाउ रिक्वेस्ट आवर गेस्ट ऑफ ऑनर श्री एच एन अनंत कुमार जी टू रिलीज द बुक टाइटल्ड द एट ऋषि। Written by the famous author Ms. Rashmi Bansal, it is a biography of our beloved chairman, Dr. Prabhakar Koreji, describing his fabulous journey of life and work. May I now call upon Shri B.S. Yedurappa ji to share with us his thoughts on today's occasion. ವಿಶ್ವನಾಯಕರಾದಂತ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳಾದಂತ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರ ಈ ವಿಶೇಷ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತಾ ವೇದಿಕೆ ಮೇಲಿರುವಂತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಸಚಿವರೇ ಉಳಿದೆಲ್ಲ ಮುಖಂಡರೇ ಕೆಎಸ್ಎ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಯುಕ್ತಾನೆ ಮಾತನಾಡಿದಂತಹ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪ್ರಭಾಕರ ಕೋರೆ ಅವರೇ ಸಹಸ್ರ ಸಹಸ್ರ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಸೇರುವಂತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿನಿಯರೇ ಅಭಿಮಾನಿ ಬಂಧುಗಳೇ ಮಾಧ್ಯಮದ ಸ್ನೇಹಿತರೆ ನೋಡಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಧಾನಿ ಹೇಗಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಿನ್ನೆ ಮಧ್ಯರಾತ್ರಿ ಜಪಾನ್ನಲ್ಲಿದ್ರು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬಂದು ಗೋವಾದಲ್ಲಿ ಸಭೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಬೆಳಗಾವಿನಲ್ಲಿ ಸಭೆ ಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿಂದ ಪೂನಾಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಬಹುಶಃ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಇತಿಹಾಸದಲ್ಲಿ ಇಂಥ ಒಬ್ಬ ಪ್ರಧಾನಿಯವರನ್ನ ಸ್ವತಂತ್ರ ಭಾರತ ಇತಿಹಾಸ ನಾವು ಕಂಡಿರಲಿಲ್ಲ ದೇಶದ ಉದ್ದಗಲಕ್ಕೆ ಪ್ರಪಂಚದ ಉದ್ದಗಲಕ್ಕೆ ಓಡಾಟ ಮಾಡ್ತಾ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮ ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ನಮ್ಮ ಪರಂಪರೆ ನಮ್ಮ ಆಚಾರ ನಮ್ಮ ವಿಚಾರಗಳನ್ನ ಜಗತ್ತಿಗೆ ತಿಳಿಸ್ತಾ ಇವತ್ತಿಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಬಂಧುಗಳೇ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ 21st century ಭಾರತೀಯರ ಶತಮಾನ ಆಗಬೇಕು ಅಂತ ನಿಮ್ಮಂತ ಯುವಕರ ಸಮೂಹದ ಬೆಂಬಲ ಬೇಕು ಅಂತ ಅವರ ಅಪೇಕ್ಷೆ ಇದೆ ಆಗ ಮಾತ್ರ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರ ಕನಸು ನೆನೆಸಾಗುತ್ತೆ ವಿಶ್ವದಲ್ಲೇ ನಾವು ಅಗ್ರಗಣ್ಯ ಸ್ಥಾನವನ್ನು ಪಡೆಯೋದಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಆಗುತ್ತೆ ಬಂಧುಗಳೇ ನಮ್ಮ ಈ ಕೆಎಲ್ಇ ಸಂಸ್ಥೆ 1916 ಸಪ್ತ ಋಷಿಗಳೆಂದು ಪ್ರಸಿದ್ಧರಾಗಿರುವಂತಹ 7 ಸರಸ್ವತಿ ಆರಾಧಕರಾದಂತಹ ಕೆಎಲ್ಇ ಸಂಸ್ಥೆ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಿ ಇಂದು ಶ್ರೀ ಪ್ರಭಾಕರ ಕೋರೆಯವರ ಸದೃಢ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ 200 ಅಧಿಕ ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯಗಳು ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ವಿದ್ಯಾಲಯಗಳು ಸ್ಥಾಪನೆಯಾಗಿದೆ ಹನಿಯನಿಗೂಡಿದರೆ ಹಳ್ಳ ಎಂಬ ನಾಣ್ಣುಡಿಯನ್ನು ಹೊಸದೊಂದು ಸ್ತರಕ್ಕೆ ಸೇರಿಸಿರುವ ಈ ಸಂಸ್ಥೆ ಹನಿಯನಿ ಒಗ್ಗೂಡಿಸುತ್ತಾ ಜ್ಞಾನ ಸಾಗರವನ್ನೇ ನಿರ್ಮಿಸಿದ್ದಾರೆ ಪ್ರಧಾನಿ ಮೋದಿಯವರು ಭಾರತದ ಪರಿವರ್ತನೆ ಮಹತ್ ಕಾರ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿರತರಾಗಿದ್ದಾರೆ 10 ದಶಕಗಳಿಂದ ಲಕ್ಷಾಂತರ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ನೀಡುವ ಮೂಲಕ
ಅವರ ಬದುಕನ್ನು ಪರಿವರ್ತಿಸಿದೆ. ಭಾರತ ಪರಿವರ್ತನೆಗೆ ಉತ್ತಮ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕೆಎಲ್ಇ ಸಂಸ್ಥೆ ಸಹಯೋಗ ನೀಡ್ತಾ ಇದೆ. ಶೈಕ್ಷಣಿಕವಾಗಿ, ಸಾಮಾಜಿಕವಾಗಿ ಮತ್ತು ಭಾವನಾತ್ಮಕವಾಗಿ ತನ್ನಲ್ಲಿ ವಿದ್ಯಾಭ್ಯಾಸ ಮಾಡುತ್ತಿರುವಂತಹ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಕನ್ನಡ ನಾಡಿನ ಜೊತೆಗೆ ಬೆಸೆಯುವ ಮೂಲಕ ಕೆಎಲ್ಇ ಸಂಸ್ಥೆ ಕರ್ನಾಟಕದ ಒಂದು ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಒಗ್ಗಟ್ಟಿಗೆ ವಿಶಿಷ್ಟ ರೀತಿಯ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ಬಂದಿದೆ. ಬಂಧುಗಳೇ, ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು, ಇಲ್ಲಿಂದ ಪುಣೆಗೆ ಹೋಗಬೇಕಾಗಿದೆ. ನಾನು ಹೆಚ್ಚು ಮಾತನಾಡುವುದಿಲ್ಲ. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚ ಅಚ್ಚರಿಯಿಂದ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರ ತೀರ್ಮಾನ ಕಡೆಗಡೆ ನೋಡ್ತಾ ಇದೆ. ಸಂವಿಧಾನ ಶಿಲ್ಪಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಅವರು ಹೇಳಿದ್ರು, ದ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಫ್ ಮನಿ, ಇದು ಬಗೆಹರಿಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ 30 ವರ್ಷಗಳಿಗೊಮ್ಮೆ ಕರೆನ್ಸಿ ಬದಲಾವಣೆ ಆಗಬೇಕು ಅಂತ ಅವರು ಅಪೇಕ್ಷಣೆ ಪಟ್ಟಿದ್ರು. ಆದ್ರೆ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು 1,000 ರೂಪಾಯಿ, 500 ರೂಪಾಯಿ ನೋಟುಗಳನ್ನು ರದ್ದು ಮಾಡೋದ್ರ ಮೂಲಕ, ಏನು ಪಾಕಿಸ್ತಾನದಿಂದ ಬಾಂಗ್ಲಾದಿಂದ ಕೋಟಾ ನೋಟುಗಳು ಬರ್ತಾ ಇತ್ತು, ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿ ಕಪ್ಪು ಹಣ, ಬ್ಲಾಕ್ ಮನಿ ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇತ್ತು, ಅದನ್ನ ಕಿತ್ತೊಗೆಯುವಂತ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಕ್ರಾಂತಿಕಾರಿ ಕೆಲಸವನ್ನು ತಗೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಇಡೀ ದೇಶದ ಜನ ಅತ್ಯಂತ ಸ್ವಾಗತದಿಂದ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಸೇರಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ. ಇಂತಹ ಒಬ್ಬ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಯವರು ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ, ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನ ಕುರಿತು ಮಾತನಾಡೋರಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಮಾತನ್ನು ಕೇಳಕ್ಕೆ ನಾವು ನೀವೆಲ್ಲ ಕಾತುರಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ಸಮಯವನ್ನು ತಗೊಳ್ಳದೇನೆ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಯವರು ಏನು ದಿಟ್ಟ ಕ್ರಮವನ್ನು ಕೈಗೊಳ್ಳುತ್ತಿದ್ದಾರೆ, ಇಡೀ ದೇಶದ ಎಲ್ಲ ಜನ ಅವರಿಗೆ ಬೆಂಬಲಿಗರಾಗಿ ನಿಂತಿದ್ದಾರೆ. ಲೋಕಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಚರ್ಚೆ ಆಗ್ತಿತ್ತು ಕಪ್ಪು ಹಣ, ಕಪ್ಪು ಹಣ, ಕಪ್ಪು ಹಣ ಅಂತ. 14ನೇ ತಾರೀಕಿನ ಲೋಕಸಭೆ ಪ್ರಾರಂಭ ಆದಾಗ ಯಾರು ನಮ್ಮನ್ನು ಟೀಕೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು ಅವರೆಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದೇ ಶಬ್ದದಲ್ಲಿ ಉತ್ತರವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು. ಇನ್ಯಾರು ಸಹ ಈ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಒಬ್ಬ ಧೀಮಂತ ಒಬ್ಬ ಪ್ರಧಾನಿ ಅವರು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಮಾತನ್ನ ಕೇಳಕ್ಕೆ ಕಾತುರದಾಗಿ ನೀವು ಕುಂತಿದ್ದೀರಾ. ಬಹುಶಃ ಪ್ರಭಾಕರ ಕೋರಿಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಸಂತೋಷ ಆಗಿರಬಹುದು. ಬಹಳ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡಿ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬರಲೇಬೇಕು ಅಂತ ಅವರ ಅಪೇಕ್ಷೆ ಇತ್ತು. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಅವರು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಅವರನ್ನ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನ ವೇದಿಕೆ ಮುಖಂಡ ನಾನು ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡಿ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಅಭಿನಂದನೆ ಸಲ್ಲಿಸಿ ನನ್ನ ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ಜೈ ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ, ಬಲೋ ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕಿ, ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರಿಗೆ, ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರಿಗೆ. ನೌ ಐ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಶ್ರೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಜಿ ಟು ರಿಲೀಸ್ ದ ಬುಕ್ ಟೈಟಲ್ಡ್ ಉತ್ತರಾಯಣ. Uttarayana is written by our Honorable Chancellor and Chairman Dr. Shri Prabhakar Koreji himself and is an attempt to describe the 100 years of dedicated service of the KLE to the society. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, the moment has come. It has been 100 years of dedicated service by the KLE, and what better way than to celebrate this occasion with the most popular leader in India today. I request you to put your hands together and welcome Shri Narendra Modi ji, the Honorable Prime Minister of India, to inspire this eager audience and the KLE family. ಬೆಳಗಾವಿಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಧು ಭಗಿನಿಯರೇ, ನಿಮಗೆಲ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಮಂಚ್ ಪರ್ ವಿರಾಜಮಾನ್ ಕೇಂದ್ರ ಮೇ ಮಂತ್ರಿ ಪರಿಷತ್ ಕೆ ಮೇರೆ ಸಾಥಿ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಅನಂತ್ ಕುಮಾರ್, ಶ್ರೀಮಾನ್ ಸದಾನಂದ ಗೌಡ, ಕೆಎಲ್ಇ ಸೊಸೈಟಿ ಕೆ ಚೇರ್ಮನ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಪ್ರಭಾಕರ್ ಕೋರೆಜಿ, ಸೊಸೈಟಿ ಕೆ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಶಿವಾನಂದ್ ಜಿ,
संसद में मेरे साथी और कर्नाटक के जनप्रिय किसान नेता श्रीमान येदुरप्पा जी, केंद्र में मंत्री परिषद के मेरे साथी श्री रमेश जी, कर्नाटक विधानसभा विरोध पक्षीय नेता श्रीमान जगदीश जी, श्रीमान सुरेश अंगाड़ी, श्रीमान प्रहलाद जोशी, डॉक्टर बीजी देसाई और प्यारे भाई और बहनों, मैं सबसे पहले उन सप्त ऋषियों को नमन करता हूं शिक्षक तो बहुत होते हैं अच्छे शिक्षक होते हैं उत्तम शिक्षक होते हैं समर्पित शिक्षक होते हैं लेकिन शायद इतिहास में अमर शिक्षक का शब्द प्रयोग करना होगा तो इन सप्त ऋषियों के लिए अमल करना होगा। ऐसे शिक्षक 100 साल के बाद भी आज भी इस पीढ़ी को पढ़ा रहे हैं शिक्षित कर रहे हैं। शायद इतिहास में कहीं पर भी ऐसी दुर्लभ घटना सुनने का सौभाग्य नहीं मिल सकता जो इस केएलई सोसाइटी के द्वारा सिद्ध हुआ है। मैं देख रहा हूं मेरे सामने लाखों की तादाद में ये सारे नौजवान बैठे हैं। ये सब कुछ उन सप्त ऋषियों का तपश्चर्या का परिणाम है। लोकमान्य तिलक जी से प्रेरणा ली, संत बसवेश्वर जी ने सामाजिक क्रांति का जो बिगल बजाया था उस सामाजिक क्रांति को शिक्षा के माध्यम से न सिर्फ जन जन तक पहुंचाना लेकिन पीढ़ी दर पीढ़ी इसे पहुंचाते रहना ये भगीरथ काम 100 साल पहले इस धरती पर हुआ पूरे देश के लिए शिक्षा में विश्वास करने वाले हर किसी के लिए ये गर्व का विषय है। संस्थाएं बनती है बिगड़ती है बंद भी हो जाती है लेकिन आप कल्पना करिए उन सात ऋषियों ने ऐसी तो कैसी मजबूत नींव डाली होगी कि आज 100 साल के बाद भी ये फल रहा है फूल रहा है और पूरे देश को प्रेरणा दे रहा है। आज दुनिया के हर कोने में कोई न कोई तो होगा जो कहता होगा कि मैं केएलई का विद्यार्थी था। और दुनिया में भी जब किसी का इंटरव्यू होता होगा नौकरी के लिए पूछताछ होती होगी जब वो बताता होगा
सारे सर्टिफिकेट बताता होगा, अपने मार्क दिखाता होगा, लेकिन जब वो कहता होगा कि साहब ये तो सब ठीक है, ये गुणांक, ये सर्टिफिकेट, ये मार्क्स, ये ग्रेड, लेकिन मेरे पास सबसे बड़ी चीज है, मैं केएलई का विद्यार्थी हूं। और जिस पल इंटरव्यू लेने वाला भी देखता होगा, अच्छा केएलई, अरे भाई आओ आओ, 100 साल कितनी पीढ़ियों ने तपस्या की होगी, कितने कितने लोगों ने योगदान किया होगा, तब जाकर के ऐसी एक प्राणवान व्यवस्था का जन्म हुआ होता है और जो चलती है। आज जब देश में शिक्षा के व्यापारीकरण की चर्चा हो रही है, बड़े बड़े लोगों का भी मन करता है कि विद्या के व्यापार में जुड़ने से कुछ मुनाफा मिल जाएगा, ऐसे सब लोगों के लिए सबक है, वो 70 से 100 साल पहले उनका तनख्वाह कितना होगा, इन शिक्षकों का पगार शायद 30 रुपया, 35 रुपया, 50 रुपया रहा होगा। 100 साल पहले जिसका 30 रुपया, 40 रुपया, 50 रुपया पगार रहा होगा, तनख्वाह मिला होगा, उन्होंने समाज के लिए इतना बड़ा योगदान दे दिया, शिक्षा के क्षेत्र में सेवा करना चाहते हुए लोगों के लिए ये एक मिसाल है, प्रेरणा है। भाइयों बहनों, राजनीतिक दल भी 100 साल नहीं चल पाते, कितने ही टुकड़े हो जाते हैं, परिवार भी नहीं बचते हैं। आप कल्पना कर सकते हैं 100 साल तक एक संस्था चलना, लगातार विकास होना, लोकतांत्रिक पद्धति से उसकी मैनेजमेंट की रचना होना और जनता के पैसों से इसको आगे बढ़ाना, उसके भूतपूर्व विद्यार्थियों की मदद से उसको आगे बढ़ाना, ये अपने आप में पूरे देश के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है। मैं खास करके दिल्ली में जो हमारे बड़े विद्वान मित्र हैं, मीडिया के लोग हैं, उनसे मैं आज सार्वजनिक रूप से प्रार्थना करना चाहता हूं कि किसी व्यक्ति के 60 साल हो जाए तो अखबारों में बहुत बड़ा उनका आर्टिकल छप जाता है, किसी सरकार के 100 दिन हो जाए तो भी अखबार में बहुत बढ़िया आर्टिकल आ जाता है, किसी व्यक्ति के 75 साल हो जाए तो भी जय जयकार होता है। अच्छा होगा पूरे हिंदुस्तान के मीडिया में इन सप्त ऋषियों ने जो काम किया है इसकी शताब्दी के विषय में भी कुछ लिखा जाए और देश को पता चले। ये इसलिए चलना चाहिए कि देश के अलग अलग कोने में भी जो शिक्षा को समर्पित लोग हैं, समाज को समर्पित लोग हैं, ऐसे लोगों को ऐसी घटना से प्रेरणा मिलती है, ताकत मिलती है और देश के भी और कोने में ऐसा एक आंदोलन खड़ा हो सकता है। भाइयों बहनों, जब आजादी का आंदोलन चल रहा था तब महात्मा गांधी जी ने भी आजादी के सिपाही तैयार करने के लिए गुजरात विद्यापीठ नाम से शिक्षा संस्था को जन्म दिया था। लोकमान्य तिलक जी ने भी आजादी के सिपाही तैयार करने के लिए और राष्ट्र को
अपनी ताकत पर खड़ा करने के लिए शिक्षा पर बल दिया था। 21वीं सदी में भी भारत को दुनिया में अगर अपना लोहा मनवाना है तो ये हमारी युवा पीढ़ी, उनका कौशल, उनकी शिक्षा वही मनवा सकती है। भाइयों बहनों, एक जमाना था जब भारत की पहचान दुनिया में क्या थी, ये तो सांप सपेरे वाले लोग हैं, ये तो जादू टोना करने वाले लोग हैं, ये तो ब्लैक मैजिक वाले लोग हैं, सांप और उंदर और चूहे से बाहर इनको कोई ज्ञान ही नहीं है। दुनिया में हिंदुस्तान की ऐसी पहचान थी। लेकिन कुछ वर्षों पहले भारत के 18-20 साल की उम्र के नौजवान जब कंप्यूटर के कीबोर्ड पर अपनी उंगलियां घुमाने लगे, सारी दुनिया घूमने लग गई सोचने बदल। दुनिया को भारत के लिए सोचने का तरीका बदलना पड़ा, विश्व को मानना पड़ा कि भारत के पास अद्भुत शक्ति है, अद्भुत सामर्थ्य है और उसका मूल आधार शिक्षा है। 100 साल में यहां के समाज जीवन में बदलाव लाने के लिए शिक्षा के द्वारा पूरे कर्नाटक के जीवन को ताकत देने में और उसके द्वारा पूरे देश को ताकत देने में आपका बहुत बड़ा योगदान रहा है। और जब मैंने पिछली बार आया था, हमारे प्रभाकर जी ने मुझे बताया कि 32 साल से लोग मुझे काम देते रहते हैं, ये छोटी बात नहीं है। प्रभाकर जी, आपको मैं बधाई देता हूं, आपकी पूरी टीम को बधाई देता हूं। और लोकतांत्रिक पद्धति से होता है, इतनी सारी पीढ़ियों पर इतने लोगों ने काम किया होगा, लेकिन संस्था का भला, शिक्षा का भला, विद्यार्थियों का भला, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात। लेकिन आज जब मैं इस उत्तम कार्य को अपनी आंखों के सामने देख रहा हूं तो मेरा भी मन करता है कि मैं भी आज आपसे कुछ मांग करके ही जाऊं। मांग सकता हूं ना? मिलेगा? आप कहेंगे यार देश का ऐसा प्रधानमंत्री कैसा है मांगने आया है। ये प्रधानमंत्री है ही ऐसा ही, वो जनता से मांग करके ही गुजारा करता है। मैं आज आपसे कुछ मांगना चाहता हूं और मुझे विश्वास है, उन सप्त ऋषियों पर मेरा विश्वास है, आज की व्यवस्था पर विश्वास है, ये लाखों नौजवान मेरे सामने बैठे हैं उन पर मेरा विश्वास है और इसलिए मांगने की हिम्मत कर रहा हूं। मांगो, मांगो, जरा आवाज जोर से आनी चाहिए, मांगो, सच में मांगो। आप मुझे बताइए, इस संस्था के पास 1.25 लाख विद्यार्थी है, इतना सारी इंस्टीट्यूशन चलती है, क्या हमारा खेली ये संकल्प कर सकता है कि 2020 में, 2020 में जब टोक्यो में ओलंपिक होगा तो कुछ गोल्ड मेडल इस खेली के भी होंगे? कर सकते हो दोस्तों? कर सकते हो? संभव है दोस्तों, आपके लिए संभव है। मेरे प्यारे नौजवानों, मैं ये भी चाहूंगा, इनोवेशन ये विकास की जड़ी बूटी है,
अगर इनोवेशन नहीं होता है, रिसर्च नहीं होता है, तो जीवन पे ठहराव आ जाता है और जो रिसर्च करते हैं वो आगे निकल जाते हैं। हम सिर्फ उनकी प्रोडक्ट के लिए खरीदार बन के रह जाते हैं। आपके पास मैंने पिछली बार आकर के देखा था, ऐसे उत्तम साइंटिस्ट हैं आपके पास, ऐसी उत्तम इंस्टीट्यूशंस हैं, ऐसे उत्तम टेक्निकल नॉलेज वाले लोग हैं। हर वर्ष इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज हो ऐसा कोई न कोई इनोवेशन मानव जात के लिए केएलई दे सकता है। क्या दोगे? पक्का दोगे? तीसरी बात भाइयों बहनों, आज दुनिया में जो पहली 100 उत्तम यूनिवर्सिटीज है, दुनिया की फर्स्ट 100 टॉप यूनिवर्सिटीज, उसमें हम नहीं है। शर्मिंदगी महसूस होती है। भारत सरकार ने इस बजट में एक महत्वपूर्ण फैसला किया है। हमने कहा है कि सरकार की 10 यूनिवर्सिटी और 10 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज, ये संकल्प करके आए कि हमें दुनिया की पहली 100 यूनिवर्सिटीज में अपना स्थान बनाना है। जो इस काम के लिए आगे आना चाहते हैं उनको सरकार की तरफ से विशेष आर्थिक मदद दी जाएगी। जो इस काम को करने के लिए आना चाहते हैं उनको सरकारी बाबुओं के जो बंधन होते हैं, ये परमिशन वो परमिशन, ये नियम वो नियम, उसमें भी मुक्ति दी जाएगी, खुला मैदान दिया जाएगा। मैं निमंत्रित करता हूं देश की प्राइवेट 10 यूनिवर्सिटीज को, मैं निमंत्रित करता हूं देश की 10 सरकारी यूनिवर्सिटीज को, हिम्मत करिए, आइए। दुनिया में जो 100 पहली है उसमें क्या है जो हमारे में नहीं है, हम करके दिखाएं। और देश तो मेरे, अब सिर्फ देश कल था और आज एक बढ़ गया, इतने से नहीं चलेगा। अब तो दुनिया में जो अच्छा सा अच्छा है वहां पहुंचने का प्रयास करना, ये हिंदुस्तान का सपना होना चाहिए, उसको लेकर के चलना चाहिए। भाइयों बहनों, आज मैं कर्नाटक की धरती पर आया हूं और टीवी के माध्यम से देश भी मेरी बात को सुन रहा है, तो मैं एक और विषय की भी चर्चा करना चाहता हूं। करूं? आप सुनना चाहते हैं? 8 तारीख रात को 8 बजे आपने देखा 2012, 2013, 2014 अखबारों में खबरें आती थी कि कोयले में इतने लाख करोड़ खा गए, 2G स्कैम में इतने लाख करोड़ खा गए, और 8 तारीख के बाद आपने उनका हाल देखा। ₹4,000 के लिए कतार में खड़ा रहना पड़ा, कतार में। मेरे प्यारे देशवासियों, ये सरकार ईमानदार इंसान को परेशान करना नहीं चाहती है, लेकिन मेरे प्यारे भाइयों बहनों,
बेईमान को छोड़ना भी नहीं है। 17 साल हो गए, आप मुझे बताइए देश को लूटा गया है कि नहीं लूटा गया, भ्रष्टाचार हुआ है कि नहीं हुआ है, बड़ी बड़ी नोटों के थप्पे घर में लगे हैं कि नहीं लगे हैं। मैं हैरान हूं, हमारे कांग्रेस के लोग कह रहे हैं कि आपने 1000 की नोट बंद क्यों कर दी, 500 की नोट बंद क्यों कर दी। भाई आपने जब चवन्नी बंद की थी मैंने पूछा था, आपको मालूम है कांग्रेस पार्टी ने 54 बंद की थी, कांग्रेस पार्टी ने एक बार 54 बंद कर दी थी। इस देश ने तो कोई चिल्लाहट नहीं की, ठीक है आपकी ताकत उतनी थी, बंद करने में तो आप भी सहमत थे, लेकिन बड़ी नोट बंद करने की आपकी ताकत नहीं थी, चमन्नी से गाड़ी चलानी थी। और जो लोग आज मुझे सवाल पूछते हैं कि मोदी ने 1000 की नोट का जादू किया, भाइयों बहनों, जो लोग मेरे भाषण सुनते हैं, मेरी बातें सुनते हैं, ये बात मैं पहली बार नहीं बोला हूं, 5 साल पहले सार्वजनिक सभा में मैंने कहा था कि कांग्रेस पार्टी में दम नहीं है, चवन्नी बंद कर रही है, मेरा चले तो मैं 1000 के नोट बंद कर दू। आज भी उसका वीडियो कहीं चलता होगा, देख सकते हैं आप लोग। भाइयों बहनों, मैंने देश के साथ कुछ छिपाया नहीं, मैंने पहले ही दिन, मेरे प्यारे भाइयों बहनों, अगर मैं झूठ बोलूं तो आपको मुझ पर गुस्सा करने का पूरा हक देता हूं, मैंने पहले ही दिन कहा था इस काम के लिए मुझे 50 दिन दीजिए, 30 दिसंबर तक का समय दीजिए। कहा था कि नहीं कहा था? कहा था कि नहीं कहा था? मैंने पहले ही दिन कहा था कि 30 दिसंबर तक थोड़ी तकलीफ रहेगी। कहा था कि नहीं कहा था? भाइयों बहनों, मैंने देश को विश्वास में लेकर के काम किया है, देश में ईमानदारी, करोड़ों लोग हैं जो ईमानदारी के लिए जीते हैं, ईमानदारी के कारण सहते हैं। आप मुझे बताइए सरकार का ईमानदारों की रक्षा करने का काम है कि नहीं है? ईमानदारों की रक्षा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? और अगर बेईमानों को सजा देने के लिए 50 दिन थोड़ी तकलीफ रहेगी तो आप मेरी मदद करोगे कि नहीं करोगे? दोनों हाथ ऊपर करके बताओ भाइयों बहनों, तालियों की गड़गड़ाहट से बताइए। ये देश देख रहा है, हर हिंदुस्तान का नौजवान, हर हिंदुस्तानी एक तरफ से देख लीजिए, जिनको शक है एयर कंडीशन कमरे में बैठ करके बेईमानों की वकालत करने वाले, देख लीजिए जनता जनार्दन क्या चाहती है। भाइयों बहनों, हम जानते हैं हमारे देश में चुनाव होता है, मतदाता सूची, ये तो कोई सीक्रेट काम नहीं है। नोट प्रतिबंध करना तो मेरे लिए बहुत जरूरी था कि वो सीक्रेट रहे, अगर वो लीक हो जाता तो ये बेईमान लोगों की ताकत ऐसी है कहीं पर भी पहुंच जाकर के अपना काम कर लेते। देश खुश है, 8 तारीख को हिंदुस्तान का गरीब चैन से सो रहा था और अमीर नींद की गोलियां खरीदने के लिए बाजार गया, कोई देने वाला नहीं था। भाइयों बहनों, चुनाव में मतदाता सूची बनती है, कोई सीक्रेट नहीं होता है, सरकार लगती है, टीचर लगते हैं, आशा वर्कर लगते हैं, सारी सरकार लग जाती है।
हर पार्टी के वर्कर भी लग जाते हैं, उसके बावजूद भी जिस दिन मतदान होता है तो शिकायत आती है कि नहीं आती है, मेरा नाम रह गया, मेरे मोहल्ले का नाम रह गया, मेरे परिवार का नाम रह गया, मेरी सोसाइटी का नाम रह गया, मुझे बताइए तकलीफ आती है कि नहीं आती है। इतना बड़ा काम खुला चलता है तो भी कुछ न कुछ कमी रह जाती है कि नहीं रह जाती है। आप देखिए हिंदुस्तान का जब चुनाव होता है पूरे देश का, करीब करीब 3 महीने चलता है, 90 दिन तक सारा कारोबार ठप हो जाता है, सारे अफसर, हर किसी को चुनाव का ही काम करना पड़ता है, किसी भी डिपार्टमेंट में क्यों ना हो। भाइयों बहनों, चुनाव में सरकार की इतनी ताकत लगती है, पॉलिटिकल पार्टियों के लोगों की लगती है, मीडिया की मदद मिलती है, तो भी 60-70% मतदान होता है और 90 दिन तक गाड़ी चलती है। मेरे प्यारे देशवासियों, मैंने तो आपसे सिर्फ 50 दिवस मांगा है, 50 दिवस मेरे भाइयों देश के लिए मांगा है। भाइयों बहनों, आपने देखा होगा इस बार बजट में हमने योजना की थी, जो लोग मेरी मन की बात सुनते हैं ना उसमें भी मैंने कहा था कि भ्रष्टाचार से लड़ाई लड़ने का एक उपाय है कैशलेस सोसाइटी। एक नगदी नोटे रुपये देने वाला कारोबार धीरे धीरे कम होना चाहिए, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, प्लास्टिक करेंसी, इस पर जाना चाहिए। और इसलिए भारत सरकार ने अपने बजट में क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड के ऊपर टैक्स लगता था, वो टैक्स हमने हटाया था और सरकारी विभागों को भी कहा था कि आप भी इसको कम कीजिए या हटाइए। कई विभागों ने कम भी किया है, कुछ विभागों ने हटाया भी है। ये इसलिए किया था कि मुझे आज ये करना था। मैंने जब प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट खोले, गरीबों के खाते खोले, उसके साथ उनको एक क्रेडिट कार्ड दिया है, डेबिट कार्ड दिया है, रुपए कार्ड 20 करोड़ लोगों को दिया है, ताकि धीरे धीरे गरीब आदमी को भी उस कार्ड के द्वारा अपना कारोबार कराने की आदत लग जाए। धीरे धीरे समय लगेगा, लेकिन ये काम 2 साल पहले किया है भाइयों, मैंने अचानक नहीं किया। ये बात सही है, बीमारी इतनी गहरी है, इतनी 70 साल की पुरानी बीमारी है भाई, और हर किसी को बीमारी लग गई है। भाइयों बहनों, मैं दवाइयों का डोज बढ़ा रहा था, पहले एक डोज देता था, फिर दूसरा डोज दिया, अभी जरा बड़ा डोज दिया है। और बेईमान लोग और बेईमान लोगों की रक्षा करने वाले लोग ये भी कान खोल करके सुन ले, 30 दिसंबर के बाद मोदी अटकने वाला नहीं है। जो लोग गंगा जी में चवन्नी नहीं डालते थे, आज नोटे डाल रहे हैं, नोटे। मैं एक दिन टीवी पे देख रहा था कि कूड़ा कचरा साफ करने वाली एक महिला कहते 57,000 रुपीज उसको कूड़े कचरे में मिला, वो बेचारी पुलिस थाने में जमा करवाने चली गई कि साहब इतने रुपये मिले। मैं अभी आया तो यहां स्वागत में हमारे प्रभाकर जी ने लोगों को फूल की पंखुड़ियां डाल रहे थे। मैंने कहा वो दिन दूर नहीं होगी जब कोई नेता आएंगे तो लोग हजार हजार नोटों की कतरन कर करके डालेंगे। भाई बहनों, सफाई करना जरूरी है और इसलिए मुझे आपकी मदद चाहिए। तकलीफ पड़ेगी,
मैंने ये कभी नहीं कहा था तकलीफ नहीं पड़ेगी। मेरी पूरी कोशिश हो, आप देखिए जी, मैं कल देख रहा था बैंकों में, बैंक के कर्मचारियों ने एक साल में जितना काम करते हैं ना, उससे ज्यादा काम ही दस दिन में किया है भाई, 10 दिन में। हम सब बैंक के कर्मचारियों के लिए ताली बजाइए भैया, इतना अच्छा काम कर रहे हैं आज बैंक के लोग हमारे, उनका अभिनंदन करें। मैंने देखा 75 साल की उम्र के, 70 साल की उम्र के, 60 साल की उम्र के जो बैंक में से रिटायर हुए हैं, ऐसे लोग बैंकों में गए, उन्होंने कहा साहब इस समय अगर मुफ्त में भी हमारी सेवा चाहिए तो हम काम करने के लिए तैयार हैं, हमारे पास बैंक का अनुभव देश भर में हुआ है। मैंने ऐसे नौजवान देखे जो कतार में सीनियर सिटीजन खड़े थे, उनके लिए अपने घर से कुर्सियां उठा करके लाए, उनको बैठने की व्यवस्था की। मैंने ऐसी माताएं बहने देखी जो कतार में खड़े हुए लोगों को घर से ला करके पानी पिला रही है। भाइयों बहनों, सिनेमा थिएटर के बाहर टिकट लेने के लिए कभी कभी झगड़ा हो जाता है, इतना बड़ा हिंदुस्तान शांति से कतार में खड़ा है और अपने नंबर का इंतजार कर रहा है। देश बेईमानी से थक चुका है। भाइयों बहनों, पेन है, मैं मानता हूं मेरे इस निर्णय के कारण पेन है, लेकिन देश को गेन ज्यादा है, देश को गेन ज्यादा है भाइयों बहनों। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा। मैं एक ईमानदार लोगों से कहना चाहता हूं, आप किसी बेईमान को अपनी 500 या 1000 की कमाई की नोट जल्दबाजी में मत दीजिए। 30 दिसंबर तक आपके पास समय है, कोई 400 में लेने वाला निकल जाएगा, कोई 800 में 1000 की नोट लेने वाला निकल जाएगा, आपके 500 रुपया मतलब कि 499 and 100 पैसा, पूरा का पूरा 500 का आपका हक है और सरकार आपको देने के लिए बंधी हुई है। 1000 की आपकी ईमानदारी की नोट आपका हक है, सरकार बंधी हुई है। 30 दिसंबर तक ये प्रक्रिया चलने वाली है, प्रक्रिया संतोषजनक होने वाली है। और जो लोग, हो सकता है जो गंगा में बहा देंगे, कोई कूड़े कचरे में डाल देंगे, कोई कतरन मरा देंगे, वो तो शायद बच जाएंगे, नोट जाएगी उसकी, 200 करोड़ 400 करोड़ जाएगा, लेकिन कोई दूसरे रास्ते से बैंक में जमा करके ईमानदारी का खेल करने गया तो देश आजाद हुआ तब से अब तक का सारा चिट्ठा खोल करके रख दूंगा, 200% टैक्स लगाने वाला 200% दंड लगाऊंगा, बहुत लूटा है। मेरे प्यारे देशवासियों, लूटने वालों को आपने देख लिया है, 70 साल देश लूटा गया है, मुझे 70 महीने दीजिए, मैं साफ करके रख दूंगा। दोस्त, यही लोग मोदी ने क्या किया, मोदी ने क्या किया, मोदी ने क्या किया, जरा 8 तारीख रात 8 बजे का टीवी खोल करके देख लो मोदी ने क्या किया। मेरे प्यारे देशवासियों, मेरे कर्नाटक के भाइयों बहनों, और इसमें ज्यादातर गांव के लोग हैं, मेरी आपसे एक प्रार्थना है, ये जो मैं पवित्र काम करने निकला हूं, देश में ईमानदारी के लिए निकला हूं, अगर आपको मेरे ईमान में भरोसा है, अगर आपको मेरे काम में भरोसा है, ये जो नोटों की सफाई का मैंने अभियान चलाया है, अगर आपको मेरी बात पे भरोसा है, मुझे आपके आशीर्वाद चाहिए, आपके आशीर्वाद चाहिए। आपसे मेरी विनती है, अपनी जगह पर खड़े होकर के
दोनों हाथ से ताली बजा करके मुझे आशीर्वाद दीजिए। ये ईमान और पवित्रता के काम को मैं आप सबसे प्रार्थना करता हूं, आप खड़े होकर के ताली बजा करके ये एयर कंडीशन कमरों में बैठ करके दिन रात हमारे बाल नोचने वालों, ये गांव के लोग हैं, ये पढ़े लिखे लोग हैं, ये ईमानदारी के लिए कष्ट झेलने वाले लोग हैं, ये मुझे आशीर्वाद दे रहे हैं। ये आपके आशीर्वाद देश में सफाई करके रहेगा। मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। मेरे लिए खुशी की बात है, आमतौर पर पत्रकार लोग अपनी कुर्सी पर से खड़े नहीं होते हैं, मैं आज देख रहा हूं पत्रकार भी खड़े हो गए। मैं सौ सलाम करता हूं इन पत्रकारों को, सौ सलाम करता हूं जी। बहुत बड़ी बात की है जी। मैं बहुत आभार व्यक्त करता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद प्रधानमंत्री जी। This, we come to the end of the function. I request all to be seated. The KLE Society promises an action-packed week for everyone, with an invitation for all and one. Please note.